नमस्कार, मैं प्रवीण वाजपेयी अपने YouTube चैनल मैथ विद प्रवीण वाजपेयी पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। थंबनेल से देख के आपको पता चल गया होगा कि आज की इस वीडियो में हम लोग किस टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं। जी हां, जो एसएससी सीएचएसएल का आपका एग्जाम 2018 का स्किल टेस्ट होने वाला था 4 अप्रैल से, वो आपका एग्जाम पोस्टपोन हो चुका है। किस वजह से आपका एग्जाम पोस्टपोन हुआ है? ड्यू टू कोरोना वायरस। जैसा कि आपको पता है, कमीशन की तरफ से आज यानी कि 23 मार्च को एक नोटिस आया है। इस नोटिस में लिखा हुआ है, इसका सब्जेक्ट है, आपको स्क्रीन पर नोटिस दिख रहा होगा कि पोस्टपोनमेंट ऑफ स्किल टेस्ट ऑफ कंबाइंड हायर सेकेंडरी एग्जामिनेशन 2018। इसमें नीचे हुआ है एज ए प्रिकॉशनरी मेजर ड्यू टू कोरोना वायरस कोविड-19 इट हैज बीन डिसाइडेड बाय द कमीशन टू पोस्टपोन इट्स स्किल टेस्ट आप कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल 10+2 एग्जामिनेशन 2018 शेड्यूल्ड 4/4/2020, मतलब जो 4 अप्रैल से आपका होने वाला था। में आगे लिखा हुआ है न्यू डेट्स ऑफ स्किल टेस्ट शैल बी इंटीमेटेड सब्सिक्वेंटली, मतलब जब भी न्यू डेट्स इसकी आएंगे तो उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। एक क्वेश्चन और आपके दिमाग में उठ रहा होगा कि आखिर कब तक आपका एग्जाम हो सकता है। तो दोस्त, इसके बारे में अभी कुछ भी नहीं कहा सकता है। बीमारी जिस तरीके से बढ़ रही है, गवर्नमेंट इसके लिए डिसीजन ले रही है। जब तक कि आपका इस पर पूरी तरीके से कंट्रोल नहीं हो जाएगा तब तक कि हम लोग कुछ नहीं कर सकते। आगे की जो भी इंफॉर्मेशन अगर एग्जाम के रिगार्डिंग आएगी तो उसके बारे में आपको तुरंत बताया जाएगा। तब तक कि चैनल पर बने रहिए। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई इंफॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें।